हाय इंजीनियर्स, मैं हूं साइट इंजीनियर अनमोल कुमार और आज मैं आया हूं एक साइट विजिट करने। यहाँ आप देख सकते हैं बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन वर्क हो रहा है और ये इतना जबरदस्त है कि आप देख के ही खुश हो जाओगे। तो आइए मैं आपको बताता हूं जहां यहाँ पे हम फुटिंग और कॉलम का वर्क कर रहे हैं। आज मैं साइट पे चेक करने आया हूं कि काम सही तरीके से हो रहा है या नहीं। यहाँ हमें बहुत सी बातों का ध्यान रखना होता है, जैसे कॉलम का सारिया ठीक है या नहीं, ड्राइंग के हिसाब से सेम है या नहीं, फुटिंग साइज और कंक्रीट रेशियो सही है या नहीं।